हिचकी क्यों आती है? कभी अचानक हिचकी स्टार्ट और रुकने का नाम ही नहीं। पानी पियो, सांस रोको, फिर भी चलती रहती है। हिचकी तब आती है जब डायफ्राम मसल सडनली कॉन्ट्रैक्ट करता है। उस कॉन्ट्रैक्शन से वोकल कॉर्ड्स अचानक बंद हो जाते हैं और हिक साउंड निकलती है। ज्यादा जल्दी खाना, ज्यादा हवा निकलना या स्टमक स्ट्रेच होना कॉमन रीजंस हैं। मतलब तुम्हारा बॉडी एक छोटा सा मसल ग्लिच कर रहा होता है।